वालेकुम। अच्छा ब्रदर, ये आपकी कैनोपी बिल्कुल रेडी है, सही है। ये देख लीजिएगा, इसको हमने स्टार्ट करके चेक करके लोड डाल के सारी चीज़ें देख ली हैं और अभी एक मरतबा हम आपको इसका पूरा डेमो भी दोबारा देंगे। देख लीजिएगा, बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। ये बेसिकली 3 साइड ओपन होती है। एक ये इसका फ्रंट लेड होता है, एक ये साइड होती है, राइट साइड भी है और लेफ़्ट साइड भी है। ये चूँकि ये बड़ी कैनोपी होती है, ठंडा रखने के लिए इसको 3 साइड ओपन करते हैं। इनकेस अगर लॉन्ग रनिंग आवर्स में आपने चलाना है तो आप इसको तीनों तरफ से ओपन कर देते हैं, साउंड लेवल पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। ये इसका फ्रंट पैनल है, चाबी है, ये 2 इंडस्ट्रियल सॉकेट्स हैं, VFD मीटर है, ऑयल अलर्ट इंजन है, इसके साथ ये एक्सटर्नल चार्जर हैं, सर्किट ब्रेकर भी इसमें दिया हुआ है इनकेस ओवरलोड हो जाए, चोक है और ऑन एंड ऑफ पेट्रोल है। इसका सारा फ्रंट पैनल है। मैं पूरी ब्रीफ डिटेल अभी आपको इसको स्टार्ट करके भी दिखा देता हूँ, बता देता हूँ। जब चला बना के भी स्टार्ट करके भी दिखा दो। तो इसका ऑपरेशंस बता रहे हैं। इसके अंदर आप टैंक के अंदर पेट्रोल डालेंगे। अयाज भाई इसको स्टार्ट करें। उसके बाद सबसे पहले आपने चोक देनी है। चोक दे के ये चाबी है, जैसे ही आप चाबी मारेंगे ये स्टार्ट हो जाएगी। चोक बंद कर देंगे, ये बिल्कुल साउंडलेस हो गई है। ये इसका वोल्ट मीटर है, ये देखिएगा 231 ये बना रहा है। ये छोटा सा एक बटन है, इसको प्रेस करेंगे तो ये इसकी फ्रीक्वेंसी है और इसके बाद ये टाइम बता रहा है 00। ब्रदर सर, ये कैनोपी स्टार्ट है और अब हम आपको इसके ऊपर लोड की टेस्टिंग करवाएंगे। ये 6000 वॉट्स यहाँ पे जल रहे हैं। और 8000 वॉट्स इस वक्त इससे ऊपर चल रहे हैं। 6000 है और वो 2000। यार देखो, ये वाला बोर्ड चल रहा है तो और भी डाल दो लोड बस। ये आपने देख लिया, आपकी कैनोपी से बिजली चल रही है। ये अब हमने इसको बंद कर दिया है। देख लीजिएगा, ये वो एसेसरीज़ हैं कि जो आपकी कैनोपी के साथ आएंगी। ये इसकी इग्निशन की चाबियां हैं, प्लस ये 2 की के सेट हैं। ये दोनों डोर्स के हैं, 2-2 चाबियां हैं इसके साथ। ये चाबियां हो गई। ये साथ में इसका मैनुअल हो गया। ये इसका प्लग पाना है। आप ये अंदर चाबी देख रहे होंगे, ये जो इसका टॉप लेड है ये उसकी चाबी है। आप टॉप लेड भी बंद कर सकते हैं ताकि पेट्रोल का टैंक होता है, कोई पेट्रोल चोरी ना करे। ये साथ में 2 ये इसके इंडस्ट्रियल सॉकेट हैं और ये साथ में ऑयल पीप है। ये सारी की सारी चीज़ें आपकी कैनोपी के साथ आने वाली हैं। सर, अब हम इसकी पैकिंग की तरफ जा रहे हैं। ये इसका कवर है, ये रेन कवर है, इसको हमने कवर कर दिया है। बस अब हम इसकी पैकिंग की तरफ जा रहे हैं। पैकिंग करके इंशाल्लाह मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। ये देख लीजिएगा, इसको फुल हमने रैप पैक कर दिया है। अभी बस एड्रेस इसके ऊपर लगाएंगे और ड्राइवर को कॉल कर दिया। ड्राइवर किसी वक्त भी आ जाएगा और इसको आके ले जाएगा। देख लीजिएगा, ड्राइवर आया हुआ है और ये बस अभी ये कैनोपी की जगह बना रहे हैं। ये ड्राइवर है, कैनोपी की जगह बना रहे हैं। ये सामान अपना निकाल रहा है। इसके बाद कैनोपी अंदर डाल के फिर ये अपना सामान रखेगा। अभी हाथ के हाथ आपको जैसे ये मुझे रिसीट देता है मैं आपको दे देता हूँ।